हरिओम हरिओम। हुआ कहाँ गया? बउआ, अरे बउआ, ये जमीन पर काहे लेटे हो? अरे वो हमका लगा को हमारे खराटन से आपकी नींद न खराब हो जाए रात में। अरे जमीन बना ले तो जला जाइए, जाओ बिस्तर पे लेटो, जल्दी जाओ। हाँ हाँ जाओ। अरे साला अभी भी सुबह और शाम की ठंडी है। बउआ, ये बउआ, उठो, पहुड़े हो, सुबह 5 बज गए हैं। हो उठो, 5 बज गए। हाँ, शाम के 5 बज गए। हाँ, अरे शाम के नहीं, सुबेरे के 5 बज गए हैं। अरे जल्दी उठने से सफलता मिलत है। अरे मामा, फिलहाल तुमको सुबह की नींद मिल जाए तो वही हमारी सफलता है। ये देर तक सोने से लक्ष्मी देवी नाराज होती हैं। फिलहाल तो निद्रा देवी नाराज है मामा। तब छोड़ो, चलो जल्दी, पीछे चाय बन गई, चाय पीते चल करके। बढ़िया, सुबेरे की चाय बहुत फायदा करत है। चलो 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 उठो। सारी रात जगाए, लम्हा लम्हा तड़पाए।